रहे हो क्या? अब YouTube का ना नया अपडेट आ गया है, आपको शायद मालूम नहीं होगा। अब पहले 4000 घंटा था, अब 8000 घंटा करना पड़ेगा 2027 में, फरवरी से। या तो फिर अपने चैनल पे ना वीडियो में 20 मिलियन व्यूज ले आओ, या फिर 8000 घंटा वॉच टाइम। तो ये YouTube का नया अपडेट आ गया है, जनवरी से पहले पहले कर लो आप लोग। नहीं अभी बनाए, अच्छा अभी बनाए हुए। तो आप लोग भी वॉच टाइम जल्दी कंप्लीट कर लो 2027 आने से पहले, नहीं तो फिर मोनेटाइजेशन में और दिक्कत आएगी। 8000 घंटा पूरा करना पड़ेगा। हाँ डबल हो गया, अब तो सब डबल डबल कर दिया।